हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम बात करेंगे बॉडीगार्ड रिस्पल्स के बारे में, जो कि सिप्ला कंपनी द्वारा बनाया जाता है और मार्केट में 133 रुपये में पर पैकेट के हिसाब से मिलता है। इस दवा के इस्तेमाल से अस्थमा के कारण होने वाले लक्षणों जैसे घबराहट, सांस लेने में तकलीफ, सीने में जकड़न, खांसी आदि से राहत देने के लिए किया जाता है। इस दवा का इस्तेमाल बच्चों में नेबुलाइजर के माध्यम से किया जाता है। इस दवा के इस्तेमाल से फेफड़ों में सूजन, जलन और कफ जैसी समस्याओं से राहत मिल जाता है। इस दवा का उपयोग बच्चों में डॉक्टर के द्वारा बताए गए डोज के हिसाब से ही करना चाहिए। धन्यवाद।